हाँ गाइस, तो गाइस ये एक मेम्ब्रेन कीबोर्ड है HyperX का, और ये मैं 1 साल से यूज़ कर रहा हूँ। तो इसको एक्चुअली ना अभी क्लीनिंग की ज़रूरत है, तो मैं आपको दिखाऊंगा अभी इसका कैप्स आप कैसे निकाल सकते हो। ये एक नॉर्मल आप स्क्रू ड्राइवर कुछ भी निकाल, और ये कैप्स अभी ऐसा उड़ के गया, नहीं तो मैं प्रॉपर एक हाथ से कर रहा हूँ इसलिए अभी। और अगर आपको एक कैप्स डालना भी है, बहुत ईजी है। जैसे ये W आ गया, ओके, ये W का है, ये इधर हम ऐसा फिट कर देंगे, फिट हो गया। बहुत इजी है और आराम से चलता है। एंड ये स्पेस बार का भी इजी है, ठीक है, स्पेस बार सब ऐसा जो इसका है। अब इसको क्लीन करें, मैं आपको रिकमेंड करूँ इसको सोप डाल के ना क्लीन करें, नॉर्मली एक ब्रश से क्लीन कर लो, और इसको आप थोड़ा पानी डाल के क्लीन कर सकते हो। एंड बाकी कुछ नहीं गाइस, यही था आज के वीडियो के बारे में। अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक करना, शेयर करना, और चैनल पर सब्सक्राइब करना। थैंक यू गाइस।